सभासद माननीय सभापति जी, ऑनरेबल मेंबर्स, टुडे द 9th of August 2016 मार्क्स द 74th एनिवर्सरी ऑफ द हिस्टोरिक डे ऑन विच महात्मा गांधी द फादर ऑफ द नेशन लॉन्च्ड द क्विट इंडिया मूवमेंट इन द ईयर 1942. द क्लैरियन कॉल ऑफ डू और डाई गिवन बाय महात्मा गांधी led to an upsurge of nationalistic sentiments and heralded the attainment of independence. On this solemn occasion, we pay our humble and respectful homage to all those martyrs who laid down their lives and underwent immense suffering for the cause of our freedom. The day is a reminder to us to cherish the gift of freedom handed down to us by those brave men and women, and reaffirm our commitment to uphold the sovereignty, integrity, unity, and diversity of our country. It also exhorts us to draw inspiration from the words and deeds of our freedom fighters, to unitedly face the challenges of the changing times, and do our bit to ensure inclusive economic development and growth for all strata of society and realize the long-cherished dream of a fully developed India. I request the honorable members to rise in their places and observe silence as a mark of respect to the memory of the martyrs. Please, papers to be laid on the table. Shri Shripad Yasod Naik. Rise to lay on the table of the house the paper mentioned against my name at serial number 1. Shri Santosh Kumar Gangwar. List of business. Permission, I rise to lay on the table of the house the papers listed against my name as serial number 2 to revised list of business of Rajya Sabha. Shri Jagat Prakash Nadda. Sir, on behalf of my colleague Sri Phagan Singh Kulaste, I rise to lay on the table of the House papers mentioned against his name at serial number 3 of today's revised list of business. Sri Jayant Sinha. Sir, with your permission, I rise to lay on the table of the House the documents as mentioned against my name at serial number 4 in the revised list of business for today. Sri Arjun Ram Makhwal. Deputy Chairman, sir, with your permission, I rise to lay on the table of the House the papers mentioned against my name at the serial number 5 in the today's revised list of the business. Thank you. Now, Dr. Subhash Ram Rao. I beg to lay on the table of the house a copy of the papers mentioned against my name at serial number 6 in today's revised list of business. Yes, message from the Lok Sabha Secretary General. I beg to report that the Lok Sabha at its sitting held on the 8th of August 2016 had agreed to the amendments made by the Rajya Sabha to the Constitution 122nd Amendment Bill 2014 passed by the Rajya Sabha at its sitting held on the 3rd of August 2016. Report of the Department of Labour Parliamentary Standing Committee on Human Resource Development. Dr. Satyanarayan Jaitia. Pati ji, main Rashtriya Khel Vikas Nidhi ka nispadan tatha khiladiyon ki bharti aur pronanti विषय के संबंध में विभाग संबंधित मानव संसाधन विकास संबंधी संसदीय स्थानीय समिति का 291 प्रतिवेदन
प्रस्तुत करता हूं धन्यवाद नाउ स्टेटमेंट बाय मिनिस्टर श्री जयंत सिन्हा सर विद योर परमिशन आई राइज टू ले अ स्टेटमेंट रिगार्डिंग स्टेटस ऑफ इंप्लीमेंटेशन ऑफ रिकमेंडेशंस कंटेन्ड इन द 225th रिपोर्ट ऑफ द डिपार्टमेंट रिलेटेड पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमिटी ऑन ट्रांसपोर्ट टूरिज्म एंड कल्चर on the demands for grants pertaining to the Ministry of Civil Aviation. Motion for election to the Joint Committee on Office of Profit. Sri Ravi Shankar Prasad to move. Sir, with your kind permission, I move the following motion that this House concurs in the recommendation of the Lok Sabha that the Raj Sabha do elect one member of the Raj Sabha to the Joint Committee on Office of Profit in the vacancy caused by the retirement of Sri K.C. Tyagi from the Raj Sabha and resolve that the House do proceed to elect in accordance with the system of proportional representation by means of single transferable vote, one member from amongst the members of the House to the said joint committee to fill the vacancy. Motion moved. Those in favor, please say aye. Aye. Those against, please say no. I think the ayes have. Motion is adopted. Yes. पर नोटिस दी थी एक एक ऐसा मुद्दा था जिसपे चेयर ने रूलिंग दी थी चेयर की रूलिंग थी कि आज उस पर डिस्कशन होगा माननीय सरकार की तरफ से कोई उस पर जवाब नहीं आया न कोई सहमत बनी सिमन अगर चेयर की बात पे सरकार नहीं राजी है तो इससे बड़ा तो अवहेलना हो ही नहीं सकती चेयर की कोई हम लोग कहते हैं उस पर आज डिस्कशन सर आज के लिए हमने सर कल मीटिंग में भी ये चर्चा हुई थी और ये तय हुआ था कि इस पर चर्चा होगी और यू आर काइंड एनफ कि सरकार से पूछा था कि आप इस पर चर्चा करेंगे नहीं और सरकार ने कहा था कि हमें चर्चा करने में कोई आपत्ति नहीं है इस पर बहस हो सकती है सर हम कल से ये मांग कर रहे हैं कि कश्मीर में जिस तरह के हालात पैदा हुए हैं आज 31वां दिन है कर्फ्यू है और मैं इस बात को फिर दोहराना चाहता हूं कि हिंदुस्तान की तारीख में ये लिखा जाएगा अब किन शब्दों से लिखा जाएगा मैं ये नहीं कह सकता कि 31 दिन और आने वाले हफ्ते की भी कोई गुंजाइश नहीं है मैं उन दिनों का और उन डेट्स का जिक्र नहीं करना चाहता हूँ यहाँ तो ये बढ़ रहा आखिरकार हम खाली गवर्नमेंट पर आरोप नहीं लगाना चाहते हम तो गवर्नमेंट को कहते हैं कि हम भी मदद करेंगे जितनी अपोजिशन पार्टीज हैं वो तमाम मदद करेंगे सरकार को कि जो वहाँ हालात हैं उनको काबू करने के लिए जो बच्चे मर रहे हैं औरतें मर रही मर्द मर रहे हैं सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग मैं ये नहीं कहूंगा कि खाली सिविलियंस मर रहे पुलिस के सीआरपी लोग भी मर रहे पुलिस और सीआरपी के लोग भी जख्मी हुए हमें जहां दुख है और अफसोस है हमारे सिविलियन भाइयों और बहनों और बच्चों पर उतना ही अफसोस हमें सिक्योरिटी फोर्स के बीच और जहां सिक्योरिटी फोर्सेस और सिविलियंस आमने सामने आए आईबॉल टू आईबॉल और एक दूसरे के दुश्मन हो जाएं तो मैं नहीं समझता कि ये पार्लियामेंट तमाशाई बन के बैठ सकता है और तमाशा देखेगा कम से कम इस हाउस में दूसरे हाउस में पार्लियामेंट में और पार्लियामेंट के दो दिन रह गए सर दो दिन या तो गवर्नमेंट बाय करना चाहती है टाइम के अभी टालो दो दिन और उसके बाद पार्लियामेंट खत्म होगी फिर कोई शोर नहीं उठाएगा कोई बहस नहीं होगी हमारी मांग है कि आज जैसे वादा किया था कल सरकार ने कि आज बहस हो बहस में हम सुझाव भी दें गलतियां हुई हैं पास्ट में मैं जब चीफ मिनिस्टर था उस वक्त भी बहुत हालात खराब हुए जब उमर साहब थे और हमारी और उमर साहब की कोलिशन गवर्नमेंट थी उस वक्त भी हालात खराब हो गए मैंने अपने पत्र में माननीय प्रधानमंत्री जी को यही लिखा था कि आपने 2008 और 2010 से सबक सीखना चाहिए था और जो गलतियां शायद हमारे वक्त में हमसे हुई थी वो रिपीट नहीं हो सकती थी तो हम जब बहस करेंगे तो हम 2008 की भी बात करेंगे आपको कहने करने की जरूरत नहीं होगी हमें कोई हिचकिचाहट नहीं है कि हमारे हाँ हमारे वक्त में जो गलतियां हुई थी लेकिन आज जो गलती हो रही है कि आज पूछ ही नहीं रहा है
बहस नहीं हो रही है, ऑल पार्टी मीटिंग नहीं हो रही है, ऑल पार्टी डेलीगेशन नहीं हो रहा, तो मेरी माननीय चेयरमैन साहब से एक ही गुजारिश होगी कि सभी पार्टी को मौका दिया जाए इस पर बात करने का और बहस के लिए आज 2 बजे निर्धारित किया जाए। और हमारी मांग यही रहेगी कि ऑल पार्टी मीटिंग यहां दिल्ली में 1-2 दिन के अंदर हो और 2 दिन के अंदर ऑल पार्टी डेलीगेशन कश्मीर जाना चाहिए। ये बहुत ही गंभीर विषय है और पूरे हिंदुस्तान देख रहा है कि पार्लियामेंट क्या करेगा। हमारी तरफ पूरे मुल्क की आंखें लगी हुई है। हो गया था कि आज कश्मीर के मामले में बहस होगी। मैं इतने ही आपके माध्यम से निवेदन करना चाहता हूं कि सरकार और वहां जो अलायंस है TDP और कांग्रेस का, बीजेपी का, आई एम सॉरी, बीजेपी और TDP का, इधर में इधर है, PDP का 267 PDP, ये इनको छोड़ करके पूरा देश, हम कोई नहीं जानते कि क्या और कैसे वहाँ जो विकट परिस्थिति है, जो LOP ने बात रखी, पूरा सदन और पूरा देश एक सेक्टेरियन तरीके से सरकार ने अपने हाथ में इस मामले को लेकर रखा है। ये भी पता नहीं कि आपकी रणनीति क्या है, कश्मीर को किस तरह से आप फौज और पुलिस के दम पर ही इसको ठीक करना चाहते हैं, यानी ये सारी चीज़ जो है वो अकेले आपकी पार्टी या NDA या PDP इसको छोड़कर के पूरा देश आपने छोड़ के रखा है और पूरा देश चिंतित है। वहाँ पैलेट गन्स का सवाल उठा था, आपने सिर्फ कमेटी बनाई है। इतनी खराब ये गन जो है, लोगों की कितने लोग अंधे हो गए वहाँ, यानी इतने लोगों को तो मेरा आपसे निवेदन है कि सरकार इससे क्यों, यानी पूरे देश को विश्वास में लेकर के हम लोग भी वहाँ हर तरह की मदद करने को तैयार है, हर तरह का सरकार के साथ सहयोग करने को तैयार है, लेकिन हम लोगों के भी वहाँ बहुत से लोग हैं जिनके साथ हम बात करके रास्ता खोजने का काम करेंगे। हो सकता है हम फेल हो जाएं, लेकिन एक निराशा का कर्तव्य है वो तो हमको करने का मौका दिया जाए, वो मौका भी सरकार हमको नहीं दे रही है। ये अजीब बात है, ये बात है सर। आई रिमेंबर द लीडर ऑफ द हाउस एंड आई वर टुगेदर इन वन डेलीगेशन इन 2010। वी वेंट टू कश्मीर एंड आफ्टर दैट ही नोज, आई नो, वी ऑल नो that how the situation came under control. Why are you not sending an all-party delegation from the parliament? Why is that all-party meeting not called? Why is the political process not being started, sir? And for heaven's sake, stop this pellet guns, and you please right now announce that there will be an all-party delegation as soon as the parliament session ends on the 12th. Let us... Woh bula to sahi, wohi to bul raha, aap sun nahi rahe ho. You stop that and send this delegation on the 12th itself. Stop the pellet guns immediately. Send this delegation on the 12th. Start the political process. Start the consultation with all shades of opinion. Start the consultation with all shades of opinion in Kashmir and try to restore the normalcy. The leader of the opposition has said... They have all given notice. Sit down. Sir, therefore... Now sit down. Sir, I allowed, sit down. Sir, yeah. Sir, the leader of the house has made this suggestion. It was agreed yesterday. You were in the chair. Okay. You said there'll be a discussion. All right, you made immediately your point. I want the government to announce the stopping of pellet guns. No, please. Send a delegation to Kashmir, all party delegation, on the 12th, as soon as this parliament session ends, and let us go there and open the dialogue with all shades of opinion. Okay. That needs to be done, sir. Immediately. No, please. No, please. No, please. What is your name? Mr. Najid Ahmed, sit down, please. Najid Ahmed. Hello.
No, please. Najib, Mr. Najib Ahmad. Mr. Najib Ahmad. Mr. Najib Ahmad. Ask him to sit. Najib Ahmad. Mr. Najib Ahmad. Mr. Najib Ahmad. No, please. No. Ghulam Nabi ji. Ask him to sit down. Ghulam Nabi ji. Ask him to sit down. No, sir. Mr. Azam, sit down. No, Renuda, sit down. No, I will come. No, sit down, please. Mr. Najib Ahmad, now listen. All of you, please listen. Kashmir issue is not an issue to fight and also score political point. It is an issue which all of us are concerned. All of us are concerned to be solved with the cooperation of all the people. And see, therefore, I tell you, we all understand the feelings of peoples of Kashmir. We all understand, so don't get angry. They all have given notice for, listen, they all have given notice for 267. So I have to allow them, let me listen to them. And so this is only a discussion, listen to that. After that, if you have to say something, I will allow you. I love you also. Well, yeah, sit down, no problem. Now, yes, Ram Gopalji, you are on the, Sriman. कल ही लगभग ये तय हो गया था कि कश्मीर के मसले पर चर्चा होगी। ये इतना ज्वलंत सवाल है, हम जनता के प्रति उत्तरदायी हैं। पूरा देश देख रहा है कि कश्मीर जल रहा है, तो लोग हम लोगों से भी तो ये पूछ सकते हैं कि आप पार्लियामेंट में बैठे हुए क्या कर रहे हैं, आपने क्या किया। जब हम करना चाहते हैं, डिस्कशन करना चाहते हैं, सरकार से कहते हैं वहाँ डेलीगेशन भेजिए, कोई कदम उठाए जाए, जनता को लगे तो कि पार्लियामेंट भी सचेत है इस पर, देश का एक हिस्सा जल रहा है और शरीर का कोई अंग अगर चोटिल होता है तो पूरे शरीर को कष्ट होता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ वहीं दर्द हो, पूरा शरीर उससे दुखता है, तो सारा देश चिंतित है और हम यहाँ बैठे रहें इस पर चर्चा भी न करें, ये अजीब बात है। और आज अगर 2 बजे से चर्चा का आश्वासन अभी नहीं मिलता है तो मुझे नहीं लगता है कि जीरो आवर वगैरह वाली कोई कार्रवाई हो सकती। ये गवर्नमेंट खड़ी हो और बताए कि वो क्या करने जा रहे हैं, डेलीगेशन भेज रहे हैं कि नहीं भेज रहे हैं, और कोई चार कदम उठा रहे हैं कि नहीं भेज रहे हैं। माननीय उपसभापति जी, जम्मू कश्मीर में पिछले काफ़ी लंबे समय से वहाँ पर लगातार कर्फ्यू लगने की वजह से हालात काफ़ी ज़्यादा ख़राब हैं, वहाँ के लोगों का जीवन काफ़ी अस्त व्यस्त हो रहा है। तो ऐसी स्थिति में तो हमारी पार्टी ये चाहेगी कि इस मुद्दे पर हाउस के अंदर चर्चा होनी चाहिए, सभी कार्यों को रोककर, और चर्चा के दौरान हमारी पार्टी ये भी चाहेगी कि ये अच्छा होगा कि माननीय प्रधानमंत्री जी या हाउस में मौजूद रहें और चर्चा का जवाब माननीय प्रधानमंत्री जी खुद दें। और इतना ही नहीं, मैं माननीय उपसभापति जी इसके साथ साथ ये भी कहना चाहती हूँ कि अभी हाल ही में तो 2 साल के बाद दलित उत्पीड़न के मामले में तो माननीय प्रधानमंत्री जी ने, जबकि इस समय पार्लियामेंट चल रहा है, तो पार्लियामेंट के दौरान हाउस के बाहर जाकर तो जो कुछ उन्होंने बोला है, यदि वही बात वो हाउस के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर, लोकसभा और राज्यसभा के अंदर बोलते तो मैं समझती हूँ कि ज़्यादा अच्छा होता। उन्होंने ये बात पार्लियामेंट के चलने के दौरान यहाँ ना बोल के पार्लियामेंट के बाहर बोली है। इससे उनकी दलितों के मामले में जो सोच है, जो उनकी नीति है, वो शरारतपूर्ण नजर आती है, राजनीति से पूरे तौर से प्रेरित नजर आती है। तो पूरे देश के अंदर कभी दलितों के साथ जुल्म जाती हो रही है, कभी अन्य वर्ग के लोगों के साथ हो रही है, और अभी सब्जेक्ट तो नहीं है।
तो देश के अंदर एक हमारा जो महत्वपूर्ण हिस्सा है जम्मू कश्मीर, तो उसकी तरफ सरकार ध्यान नहीं दे रही है, ये बड़े दुख के साथ कहना पड़ता है। तो हम नेता सदन से ये चाहेंगे कि इस मामले के ऊपर भी बहस होनी चाहिए और सरकार को इसका जवाब देना चाहिए। ओके ओके या ऑन दिस कश्मीर Sir, a few weeks back when this matter cropped up in some members, LOP and others took up the issue on the floor of this house, our leader, Mr. Derek O'Brien from our party, he categorically stated that due to mismanagement on the part of the government, the situation went out of control. Now, it has been proved beyond doubt that the situation is still alarming. And yesterday, when the matter was again raised by the LOP and other honorable members, The government categorically assured this house that the matter would be discussed today. The government is ready for discussion. That was the exact words uttered by the Honorable Minister of State for Parliamentary Affairs. There is slight difference. Government is ready for discussion. Yes. Now. I want to correct you. Slight difference. After you finish. Since as many as 10 political parties have given notice under 267, I think that it is wise. It would be wise for the government to. Agree for the discussion today itself at 2 o'clock. Thank you. Now, see, I want to slightly correct you because the position is like this. Yesterday, many of our members demanded that there should be discussion yesterday itself. And I remember, I think, lastly, Sharad Yadavji was saying, Abhi discussion ho, today is the discussion ho. Then, Honorable Minister Sri Nakviji stood up and said, Government is ready for discussion, ready for discussion. He didn't say yesterday or today, he didn't say. Then I said, from the chair I said, discussion should be as early as possible and if possible, at least, I said at least by tomorrow. That was my observation. By tomorrow, that means today. Tomorrow means I said yesterday, that is today. So it was my view or my direction, I don't say it is direction because I said, I use the word at least. That means if government can try the best to have a discussion today. And therefore, I would like to know now what is the position of the government in this regard. Sir, our notice has been prompted by your suggestion. Yeah, correctly. I agree. You are the source. I own that. But I have to be correct to the fact. That is all what I said. So, Nakviji, what is the position? Now, you see, I'll tell you a suggestion. If you are agreeing for a discussion, we can have it at 2 p.m. If you are agreeing for a discussion. Sir, kal bhi is baare mein charcha hui thi aur mani neta virodhi dal yachuri ji aur sabhi varish netaon ne is baat ko kaha tha aur humne yahi kaha tha ki kashmir mein shanti ho aman ho aur kashmir pragati ki mukh dhara mein tezi se shamil ho raha hai usme kisi tarah ki rukawat na ho ye sab hum sab chahte hain aur isliye is par hum charcha ek baar kar chuke hain isi satr mein kar chuke hain aur maine hawala bhi kiya tha ki 169 ke तहत kyunki ek satr mein ek charcha ho jati hai dobara nahi hoti lekin सदन की भावना और सदन के नेताओं का जो उसमें विचार है वो प्राथमिकता है और हमने कहा था कि हम इस पे तैयार हैं चर्चा के लिए एक दो दिन में हम बात करेंगे ऑनरेबल होम मिनिस्टर से ऑनरेबल होम मिनिस्टर से और एक दो दिन में हम चर्चा करेंगे अभी हमने बात अभी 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 क्या अभी सुनिए आप हमारे सुनिए हम जवाब देते हैं संतुष्ट होंगे सुनिए तो हमने अभी ऑनरेबल होम मिनिस्टर साहब से जो अभी क्वेश्चन आवर चल रहा है लोकसभा में उनसे जानकारी ली तो वो कल के लिए चर्चा के लिए तैयार हैं और कल की चर्चा तय कर लिया सभापति जी 267 नियम देख लीजिए अगर 267 में आप एक्सेप्ट कर रहे हैं तो 267 का मतलब है अभी सदन की सारी कार्रवाई रोककर उसको शुरू करा जाए अब वो कल के लिए कैसे हो जाएगा 267 में ये कैसे हो सकता तो इसको तो आज ही शुरू होना पड़ेगा मिनिस्टर सेड एक दो दिन यस्टरडे एक दो दिन यस्टरडे वाज एक टुडे इज दो एक दो दिन तो ये दो दिन में करिए नाउ व्हाई
postpone it to tomorrow, sir. Sir, every day it is getting postponed. I don't understand why. The house, there will be more people dying, unfortunately, more innocent people being killed. Why do you want to prolong this, sir? This is agony for the whole country. Sri Achuri ji, he has to get the talk to the Home Minister, and the Home Minister should be available here. So we have to seek the convenience of the Home Minister also. Understand the practical problem. See, 267, I know, yes, rule can be suspended. We can start the discussion. Right. But can you have a discussion on this subject without the concerned minister here? So the point is, I understand and appreciate the feelings of all members. I also concede it's a very, very serious matter to be taken up as quickly as possible. But the chair cannot allow to start a discussion when the concerned minister is not here. Therefore, I am directing Parliamentary Affairs Minister, contact the Home Minister and convey his availability, if possible today or at least tomorrow. हम कश्मीर पर चर्चा कर चुके हैं. ऑनरेबल लीडर ऑफ द हाउस ने उसमें इंटरवेन किया है और होम मिनिस्टर साहब ने उसमें रिप्लाई किया है. इसके बावजूद भी अगर सदन चाहता है तो हम चर्चा के लिए तैयार हैं. हम होम मिनिस्टर साहब से बात करेंगे, कल या परसों उस पर चर्चा हो जाएगी. दिस इज माय रिकॉर्ड. I'm not speaking. This is my record. No, he was reading what he said. No, yesterday. हवा में नहीं बोल रहा हूँ. ये मैंने जो बोला है. No. He was reading what he said yesterday. उसके बाद चेयर से डायरेक्शन आया है कि कल चर्चा होगी. नहीं. No direction. डिस्कशन होगा. No direction. ये चेयर उसको पढ़ लीजिए. No direction. पढ़ लीजिए. डिसीकेशन लगा है न्यू एजुकेशन पॉलिसी पे. इम्पोर्टेंट मैटर है. नई शिक्षा नीति बन के आ रही है, उस पर डिस्कशन लगा है. अब कल अगर आप कश्मीर को लगा देंगे नरेश जी, नो, विदाउट द प्रेजेंस ऑफ द होम मिनिस्टर हियर, व्हाट इज द यूज ऑफ हैविंग ए डिस्कशन? यू कॉल द होम मिनिस्टर. नो, यस, यू कॉल द होम मिनिस्टर. सो नो, एंड द मिनिस्टर. Minister is saying Home Minister will be Nakvidi. You are saying Home Minister will be available tomorrow. Yeah. So let us agree for that. Fix the date. You cannot. 12 No, no. No, the point is. और आपने कहा था इस चेयर से कि कल चर्चा होगी, जब हिंदुस्तान जल रहा है, कश्मीर जल रहा है, सरकार चर्चा से भाग रही है. जो चाहती है सरकार कश्मीर चलता रहे, विपक्ष चाहता है कि मदद करे. एक समय जी सुनिए, सी इट इज नॉट लाइक दैट. वी शुड सी द बैठिए प्लीज. इट इज अ वेरी सीरियस सब्जेक्ट. वी शुड सी द प्रैक्टिकल प्रॉब्लम ऑल्सो. See, let me see. If the Home Minister, he cannot come today. No, he's Home Minister. No, listen, I'm sorry. See, but Ali Khan ji. See, are you suniye? No, suniye. Now, please. अरे आप सुनिए, सुनिए, दैट इज ऑल. यू कैन डिमांड एनीथिंग, बट द क्वेश्चन इज, होम मिनिस्टर इज ऑल्सो एन इंडिविजुअल लाइक ईच वन ऑफ अस.
So naturally, if he says he can come only tomorrow, why not one day? Nothing will happen. We agree. Tomorrow. At what time tomorrow? Tell me. At 2? Tomorrow, 2 p.m. Yes. So, see. Education. Then, you decide. You decide. 2 to 4, 4 to 6. 2 to 4, 4 to 6. And 6 to 9. What do I do? Appeal to you. What please. Can I do? No, please understand. Please understand. Can I arrest the Home Minister and bring here? What are you talking? Every day's delay. What every are you doing? Every day's delay. You are losing innocent life of our youth in Kashmir. Every day you delay. And that is why this is not a normal thing where we are saying what happens, we can do it tomorrow, not today. But it is an abnormal situation. You are losing life, sir, by the minute. Is that what we are all supposed to preside over? Is that our job in the parliament? Sir, please consider the human angle. What can I? So therefore, you know, I said, you chair has no problem in allowing the discussion, I said. All what I am saying is that when the discussion takes place, the Home Minister should also be there. Yes. And the ministers, no, so minister saying the Home Minister is available tomorrow. That is the point. Sir, let him come. Let the minister say. 2 p.m. is it possible? Tomorrow, sir. No. Tomorrow is the Wednesday. Education discussion can be next day. No, I would say, let us be practical. Now, I would request you. No, please. No, we have to take a view. We have to take... No, let us be practical. You understand. You were also... See, you were also in this side. You know... I also know these things. No, please. Nareshi. No, Yachuriji. Discussion tomorrow. We should see the... No. See, the point is, discussion, you are very right in demanding a discussion, very right in demanding immediate discussion. But government should also have say regarding the time of the discussion. Government has said tomorrow. The chair has to consider both sides. So chair accept the view and agree to the view, suggestion that discussion will be tomorrow at 2 p.m. And education policy will be taken the next day. Yeah. Yeah. Point of order ये है श्रीमन यहाँ पे ये तय हुआ है कि वीक में दो कॉलिंग अटेंशन लेंगे एक शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन थर्सडे को शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन लगा हुआ है हम डिस्कस कर सॉल्यूशन करूंगा एजुकेशन पॉलिसी डोंट वरी सी दोनों एक साथ नरेश जी नहीं ये तो टालने की बात कर आप सुनिए सरकार टालने हाउस हाउस सी हाउस इज सुप्रीम वी कैन टेक एनी डिसीजन We can decide. Don't worry. We will sit with the honorable chair. Listen, Nareshi. 267 में house किराया ले लीजिए. सुनिए. House की opinion ले लीजिए. हाँ सुनिए. House की opinion ले लीजिए. हाँ उसका opinion मैंने लिया. इसलिए मैंने बोला कल discussion 2 बजे हो जाएगा. आपने उधर की opinion हो जाएगा. House की नहीं लिया. या मैंने सुना. I know the views. आप 267 में house की opinion ले लीजिए. Now, I have promised that Ahmad Najib to allow. You want to say something, Ahmad Najib? Sir. No, then you want to say? Sir. No, see, I have already decided, announced the decision. The discussion will be tomorrow at 2 p.m. Okay, sir. What do I do? Sir. How can it be today? Sir, honorable deputy chairman. No, you want a discussion without the home minister? No. Mr. Ghulam Nabi Azad, honorable leader of opposition. Honorable leader of opposition. I would crave the indulgence of honorable leader of the opposition. You see,
You advise me. You were also minister. I will allow you. I will allow you. I will come back to you. See, I'm not allowing you. You were also minister. You were in the government. Can the chair announce a shorter discussion when the concerned minister is not available? You tell me, Gulam Nabi Azad. Can I do that? Sir, kal aapne jo nirdesh diya, wo proceeding mein bol diya. I know. I said at least by tomorrow. And the word at least is there, I'm sure. I said at least by tomorrow. Please. इतना कहते हुए उनका व्यवधान हो गया उसके बाद आपका उपसभापति ने कहा कल डिस्कशन होगा oh. ये आपका ये यू सी आई दैट इज आपका डायरेक्ट सी आई अंडरस्टूड दैट कल डिस्कशन समझ गया समझ गया वन सेकंड सी या चतुर्वेदी जी देन दैट इज अ प्रॉब्लम when people like me start speaking Hindi. No, sir. You speak good Hindi, I know. Aap achhi Hindi bol sakte. Gulam Nabi ji. Sir. After this, I will allow you. Point of order. Achha, suniye, point of order. Okay. Sir, Deputy Chairman, sir, thank you very much. Several times in the house, when we demanded the minister is not there, you have said that cabinet is a collective responsibility, other ministers are there. Here the leader of the house is there, defense minister is there, law minister is there, commerce minister is there. Why not you permit? What is wrong in it? No. See, you cannot. No, what is your speed? I will allow you, I told you. Sit down. Rangarajan ji. Okay. I don't want to make it a discussion, a Namgasek discussion. No, listen. Leader of the house for discussion, I myself want the Home Minister to be here. What is the point in defense minister or communication minister or civil aviation minister giving a reply for? No, yes. I rule out the point of order. Now, sir, sir, main vipaksh ke, vipaksh ke jitne, Gulam Nadi, solve. Vipaksh ke jitne neta hai aur dal hai, unko bahut badhai deta hoon ki ye tamam लोग कश्मीर की पीड़ा को समझते हैं वहाँ के लोगों का फोर्सेस का दुख और दर्द को समझते हैं और इसीलिए ये सब और हम सब जो विपक्ष में बैठे हैं आप उस पीड़ा में तो आप शामिल ही नहीं हो रहे ना उसी पीड़ा में आपको शामिल करने के लिए हम तीन दिन से चर्चा कर रहे हैं लेकिन आप शामिल नहीं होना चाहते हैं आप शामिल नहीं होना चाहते हैं ना अरे हमने शुरू से ही कहा था कि चर्चा करें और मिलके आप सुनते नहीं हमने कहा था चर्चा करके और सब मिलकर अपनी भावनाएं प्रकट करें लेकिन वो आप मानते नहीं इसीलिए मुझे मजबूरन आधे हाउस को कहना पड़ता है काश अगर उसका हिस्सा आप बनना नहीं चाहते और जो हम बनाना चाहते हैं हम सब आपको हिस्सा उसका बनाना चाहते हैं लेकिन आप खुद नहीं बनना चाहते हैं मेरी गुजारिश होगी कि ये ठीक है कि कल ये तय हुआ था आज होना चाहिए लेकिन हमारे साथियों ने जो कहा कि गृह मंत्री के बगैर नहीं हो सकता क्योंकि कश्मीर एक कॉम्प्लेक्स इशू है जो प्राइम मिनिस्टर और गृह मंत्री को मालूम होगा इंटरनल सिक्योरिटी के बारे में वो दूसरे किसी मिनिस्टर को वो जानकारी नहीं हो सकती है और जब हम चर्चा करते हैं
तो उसमें फॉलो अप एक्शन भी होगा, तो फॉलो अप एक्शन तो केंद्रीय सरकार की तरफ गृह मंत्री ही करेंगे, वो दूसरा कोई मंत्री नहीं करेगा। हम आदर करते हैं डिफेंस मिनिस्टर हैं, यहाँ लॉ मिनिस्टर हैं, लेकिन कोई भी यहाँ चर्चा होगी उसके बाद फॉलो अप करना न तो डिफेंस मिनिस्टर का काम है और न ही लॉ मिनिस्टर का काम है, नहीं पार्लियामेंट्री अफेयर्स या सिविलेशन मिनिस्टर का, वो तो होम मिनिस्ट्री करेंगे। तो मैं इन सब की तरफ से, अपने साथियों की तरफ से गुजारिश कर सकता हूँ, क्योंकि हमने कल भी नोटिस और आज भी नोटिस दिया था, क्वेश्चन आवर को खत्म करके चर्चा होनी चाहिए, वो कल भी नहीं हो पाया संभव, मुमकिन आज भी। क्या मैं गुजारिश कर सकता हूँ कि कल 11 बजे से ही अगर चर्चा होगी, क्या है कि 2 बजे के बाद फिर हाजिरी थिन हो जाती है, स्पीकर्स कम रह जाते हैं, लोगों की मीटिंग्स होती हैं, स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग होती हैं, उसमें चले जाते हैं, और ये एक ऐसा इशू है जहां हम पार्टीजन एटीट्यूड नहीं करना चाहते हैं, चाहे विपक्ष पार्टी ही हों या हमारे सत्ताधारी और ये जो सरकार में पार्टियां, हम मिलकर इसमें हल निकालने की कोशिश करेंगे। मैं नहीं समझता कि सरकार क्यों डर रही है, कोई हम यहाँ मारपीट तो नहीं करने हैं, अपने शब्दों से ही अपनी अपनी तरफ से कश्मीर में जो हालात हैं उन पर हल निकालने का प्रयास करने के लिए जमा हो रहे हैं, तो इसमें लड़ाई कहाँ है। तो अगर ये सुबह कल 11 बजे हो जाएगा शुरू तो बहुत अच्छा होगा, तो उससे गंभीरता भी लगेगी कि वाकई क्वेश्चन आवर ये ठीक है। मैं चेयर का आदर करता हूँ, माननीय चेयरमैन का भी, कि वो कहते हैं जीरो ये क्वेश्चन आवर नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर क्वेश्चन आवर कभी भी कैंसिल नहीं होगा तो फिर तो हमको ये रूल ही निकाल देना पड़ेगा, फिर तो रूल की जरूरत ही नहीं है, फिर ये रूल निकाल दे दो 267। तो 267 तो इसीलिए बना है कि जब कोई बहुत जरूरी चीज हो तो उस वक्त उसको उपयोग, उस 267 का इस्तेमाल करना चाहिए, और मैं समझता हूं कि ये इतना नेशनल इशू है, इस नेशनल इशू के लिए हमें जीरो और को खत्म करके 11 बजे से बहस करनी चाहिए। ओके मैम, या थैंक यू। एंड नाउ ओनली डिप्टी चेयरमैन सर, मैं सभी पार्टीज का जिन्होंने आज कल डिस्कशन होगा कश्मीर के बारे में जो चिंता जाहिर की, सर कल डिस्कशन होगा, तो आई एम अलाउइंग हिम, दैट्स व्हाई आई अलाउड हिम, यहां पे इसलिए मैंने यहां पे जो चिंता जाहिर की उसके लिए मैं सभी पार्टीज का वेलकम करता हूं। एक दो चीजें जो कल भी यहां पे की गई, आजाद साहब ने भी कहा, येचुरी साहब ने भी कहा कि ऑल पार्टी मीटिंग बुलाई जाए और वहां पे एक आल पार्टी डेलीगेशन जाए। सर मैं कहना चाहता हूं कि इससे पहले जब 2008 में हालात खराब हुए या 2010 में, सर एक मिनट में एक आप बात क्यों नहीं करने देते, मैं कश्मीर का हूं, मुझे बात करने दीजिए। अगर आप टीवी में लेट इट स्पीक, आप सिर्फ टीवी में शाम में आपको आना चाहिए, लेट इट स्पीक, आप बात करते हैं, हम आप सुनिए, लेट इट स्पीक, आई अलाउड यू, आई अलाउड यू, वजह से हम पिस रहे हैं, नो नो, हमारे लोग मर रहे हैं, नो, हमारे बात करने लोग मर रहे हैं, नो प्लीज, आई सी, बात करने दीजिए, आई अलाउड यू, हमारी कुछ आवाज मर रहे हैं, सुनिए, आई अलाउड यू, ही इज फ्रॉम कश्मीर, आई अलाउड यू, यू स्पीक एंड ऑल ऑफ यू मस्ट लिसन टू हिम, या Listen to him. Yes. Okay, बोलो। अब जो बोलो अगर ये चर्चा सर इसलिए है, सर आप देखिए बात तो करने दीजिए, जब भी जम्मू कश्मीर का मसला होता है तब नो आई टेल यू दिस इज वेरी बैड सर Kalita, you are a vice chairman. This is very bad. Sit down. Sit down. See, you sit down. Who are you? Sit down. Always you do this. I don't like this. Mohammad Ali Khan. What are you doing? See, Mohammad Ali Khan, you should have at least a semblance of democracy. You see, you all said too much about Kashmir. If you are sincere, you should listen to him also. And why are you making noise when... You should listen to him also. I allowed him because he is from Kashmir. I want to hear him. This is very bad. Mohammad Ali Khan, I am warning you. Always you do like this. Very bad.
See, so much time, I loved everybody. Why not him? Yes, after him. After him, all minister will speak. Yes, sir, please. उसका मैं सभी पार्टीज का वेलकम करता हूँ। मैं सब चाहता हूँ ये जो अभी सर यहाँ पे बात हुई कि आज ही डिस्कशन हो, अगर होम मिनिस्टर साहब यहाँ नहीं होते तो उसका कोई मतलब नहीं होता है। वहाँ लोग देख रहे हैं सर कि आज इस पार्लियामेंट में कश्मीर के लोगों के लिए जो कल से दो दिन से मीडिया में आ रहा है कि चर्चा होगी, वो देख रहे हैं कि आज क्या होगा। अगर ये इसलिए है कि हम यहाँ बात करेंगे उसका कोई निचोड़ नहीं निकलेगा, जो पिछले 10 साल में जब इनकी सरकार थी ऑल पार्टी डेलीगेशन वहां चली गई, इंटरलोक्यूटर्स चले गए, वर्किंग ग्रुप की सिफारिशात जो थी उस पर कोई ना वो पार्लियामेंट में लाया गया ना उस पर कोई बात हुई। आज जो हम भुगत रहे हैं वो उसी का है कि आज आप यहां से फिर पार्लियामेंट डेलीगेशन भेजोगे, उनको कौन वहां मिलेगा? जो आज तक गई येचुरी साहब 3 बार गए, उनको कौन वहां मिलेगा? आपके पास एक रोड मैप बना हुआ है कश्मीर के बारे में, उस पर अगर आप चर्चा करेंगे हम उसका वेलकम करेंगे। अगर सभी पार्टी जैसा आज हमें लग रहा है कि आज सभी कश्मीर के बारे में जो चिंता जाहिर की उसका अगर कुछ हल निकलेगा हम उसका वेलकम करेंगे। थैंक यू ऑनरेबल होम मिनिस्टर। यस प्लीज। डिप्टी चेयरमैन सर, क्वेश्चन आवर के बाद एक छोटे से काम के लिए मैं अपने चैम्बर में पहुंचा था और वहीं पर राज्यसभा चैनल पर मैंने देखा कि हमारे राज्यसभा के नेता प्रतिपक्ष गुलाम नबी आज़ाद साहब बोल रहे हैं और उन्होंने एक प्रस्ताव रखा है कि कल 11 बजे से ही इस पर चर्चा प्रारंभ हो, तो मैं उनके प्रस्ताव से पूरी तरह से सहमत हूं और मेरा यह मानना है कि कश्मीर की स्थिति निश्चित रूप से बहुत ही गंभीर है और मैं यह दावा कभी नहीं करना चाहता और किसी को भी यह दावा नहीं करना चाहिए कि कश्मीर जैसे सेंसिटिव स्टेट की जिस प्रकार की इस समय की कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम है, उलझी हुई जो समस्या है, उसका समाधान अकेले सरकार करेगी। यदि समाधान करना होगा तो मैं सभी का सहयोग लेकर ही हम समाधान करना चाहिए। यदि सदन चाहता है कि इस पर कल 11 बजे से चर्चा हो तो 11 बजे से चर्चा के लिए मैं पूरी तरह से तैयार हूं। ऑलराइट, दैट सॉल्व्स द प्रॉब्लम नाउ। जीरो आवर श्री शरद यादव। नो पॉइंट ऑफ ऑर्डर। जीरो आवर शरद यादव। No question. See, the suggestion came from this side that discussion should start at 11 a.m. Government has agreed, Home Minister agreed. Now, that much is said. Rest will say. Come, Sharad Yadavji. There will be no question. Sharad Yadavji. Main gambhir mamle ko आपके सामने, सदन के सामने उठाना चाहता हूँ। देश यानी ऐसी विकट समस्या है कि एक देश का एक कारपोरेट हाउस, एक पूंजीपति, एक थैली सा अपने कर्मचारियों से पूरे देश की बजट को निकलवा लेता है। जो राष्ट्रीय सलाहकार है, NSA है, मंत्री है, वो जो पूंजीपति है वो जजों के साथ और कैसे अपॉइंटमेंट्स हो, सरकार का जो बजट है उसको निकाल लेता है। मैं ये कहना चाहता हूँ, इस गंभीर घटना पे सरकार ने काम क्या किया? उसके कारकुन जो हैं, उसके कर्मचारियों को किसी तरह से चेहरा बचाने के लिए इस सरकार ने उनको गिरफ्तार कर लिया। मेरी आपसे ये मामला मैंने इसलिए उठाया है कि आंतरिक सुरक्षा का मामला है, बाह्य सुरक्षा का मामला है, राजनीतिक सुरक्षा का मामला है, हमारी आर्थिक सुरक्षा का मामला है। इस सदन को और सदन को लोग 125 करोड़ लोग चुन के भेजते हैं। इस टेपिंग कांड से साफ है, इंडियन एक्सप्रेस में बड़े पैमाने पर ये पूरे देश के सामने आया और सरकार ने इसमें कदम क्या उठाए हैं? सिर्फ कदम ने उठाया है कि उसके जो कर्मचारी हैं, तो जो कर्मचारी किसके हैं, वो किसके ऊपर, किसके, किस कारपोरेट हाउस के लिए वो यहाँ काम कर रहे थे, किस थैलीशाह के लिए काम कर रहे थे? यानी सीधा है कि उसको गिरफ्तार करना चाहिए, कर्मचारियों को और प्यून को और इन तमाम लोगों को, चपरासियों को गिरफ्तार करके आप इसको अपना चेहरा नहीं बचा सकते।
और क्या बचा है इसमें, यानी सारी चीज जो है काहे के लिए सदन चल रहा, काहे के लिए चुनाव हो रहा, काहे के लिए संविधान है, ये सारी चीजों को पार करके एक इंस्ट्रूमेंट आया हुआ है, किसी की भी चर्चा किसी की भी बातचीत को आप टेप कर सकते हैं। और सरकार जो है इस मामले में किस तरह से यानी इस मामले को हसब करना चाहती है और किसी तरह से इस मामले में बोलने तक को तैयार नहीं है। सरकार की तरफ से अपनी तरफ से इस पर बयान आना चाहिए था, वो कहीं कोई बयान नहीं आया और सरकार जो है वो इस मामले में सो रही है, लगता है जानबूझकर इन लोगों से मिली हुई है। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ ये गंभीर मामला है, इस मामले को सरकार और वो जो जिस आदमी ने ये करवाया है, जिसके कर्मचारियों ने कराया है, उनको उस आदमी को पहले सीधे पकड़ना चाहिए जिससे आने वाले समय में ये क्रॉनिक कैपिटलिज्म है और तमाम तरह की जो पूंजीपतियों का हौसला बढ़ा हुआ है उसको तोड़ने का काम करना चाहिए, यही मेरी विनती है। थैंक यू वेरी मच। श्री डेरिक ओब्रायन, यस प्लीज। सर, व्हाइल द गवर्नमेंट इज पेडलिंग कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, आई एम वेरी हैप्पी दिस यू अलाउड दिस जीरो आवर and the finance minister is also here, so this would be of interest to him because this is something he can address, and I want to raise this issue today so that across the states and across the parties this issue is one. What is that issue, sir? Cess. The center is collecting the cess here and there. Every time they are collecting the cess, 0.5%, 0.2% on various issues. This fund, sir, is coming to the center. But listen to how the center is underutilizing these collections. Sir, in the Universal Service Obligation Fund, out of 66,000 crores, 60% of this is underutilized, sir. Research and Development cess, out of 6,000 crores, 80%, sir, is underutilized. Cess on feature films, 55% is underutilized. Cess on tea, after collecting 60 crores, 100% is underutilized. Sir, this is a very important issue. Cess, even the Sarkaria Commission has recommended very strongly that the application of cess should be for a limited period only. That leads us, sir, to the bigger question. On GST, will the government consider that the cess should be subsumed by the GST? Because unless this happens, sir, it will not be true federalism. The cess has to be consumed, because otherwise what is really happening is you're collecting and you're underutilizing. Sir, we need to make this very, very crucial point, because everyone has been quoting the chief economic advisor. He himself is saying, sir, so if this government is true to the spirit of federalism, they should seriously consider absorbing all the cess in the GST. Sir, while on the subject of cooperative federalism, sir, there are letters going out to chief ministers which are appointing BDOs from the center. There are letters going out to chief ministers which are saying IAS officers from our cadre, from the state cadre, in my case Bengal, have to go and spend 3 months, 6 months. Sir, what is happening? This is actually impeding on the independence of the state government, sir. So whether it's Aadhaar card, let us run it the best way we can. Don't make it compulsory. Don't send out letters like these and stop the cess, sir. Stop collecting the cess. And if you want a good GST, sir, subsume the cess in the GST. Because if this is discussed in the Committee of Empowered Finance Ministers, they may also have the same opinion, but I can't second guess them. Thank you very much, okay, sir, for the thank time. Thank you, Sri Ali Anwar Ansari. Supriya Mohde. भारतीय महिला बैंक भारत के बैंकिंग उद्योग जगत में अपने तरह का पहला बैंक है। इसकी स्थापना नवंबर 2013 में महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण के उद्देश्य से की गई थी, लेकिन अब इसका नामो निशान मिटाकर SBI में इसका मर्जर किया जा रहा है। अच्छी बात है, वित्त मंत्री जी भी यहाँ हैं। अभी 104 शाखाओं के 550 कर्मचारियों वाली भारतीय महिला बैंक की न सिर्फ पहचान खत्म की जा रही है, बल्कि महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण के उद्देश्य पर भी ग्रहण लग गया है।
दूसरे सरकारी बैंकों की नौकरियां छोड़कर अनेक महिला कर्मचारियों अधिकारियों ने इस बैंक को इसी उद्देश्य से ज्वाइन किया था। ये सरकार से इस बात का आश्वासन चाहते हैं कि SBI में मर्जर के साथ ही वेतन भत्ता तथा प्रोन्नति की वे तमाम सुविधाएं उन्हें भी मिलेंगी जो SBI के कर्मचारियों अधिकारियों को मिलती है, मगर कोई उन्हें ऐसा आश्वासन नहीं दे रहा है। इसलिए वे अपने साथ SBI में संभावित दोयम दर्जे के सलूक को लेकर बेहद चिंतित हैं। महोदय, निर्भया कांड के बाद इस बैंक की स्थापना की गई थी। इस बैंक में अधिकारी कर्मचारियों के पदों पर 60% महिलाएं कार्यरत हैं। इस बैंक ने निर्भया हेल्थ स्कीम से लेकर एसिड अटैक की शिकार महिलाओं को लोन देने, लड़कियों के लिए एडुकेशन लोन, महिला उद्यमियों के लिए पुरुष उद्यमियों से कम ब्याज पर लोन देने, महिला मंथली डिपॉजिट स्कीम आदि योजनाओं में काफ़ी सराहनीय काम किया है। अटल पेंशन योजना में तो देश भर के सभी सरकारी बैंकों में इसको तीसरा स्थान मिला है। ऐसा लगता है कि इस सरकार पर हर तरह की क्षेत्रीय पहचान और विविधता को समाप्त करने का धुन सवार है। हमारी सरकारों ने महिलाओं को संसद और विधानसभाओं में 35% आरक्षण देने से लेकर ना जाने कैसे कैसे वादे किए, लेकिन उनका नतीजा, ज़्यादातर नतीजा अभी तक सिफर रहा है। महोदय, हम कहना चाहते हैं कि एक ही महिला बैंक है, इस पर एक शेर हम कहना चाहते हैं, कम से कम इसको तो बकस दीजिए। हसरतें सब मिट चुकी, बाकी रहा सिर्फ एक निशा, इसको जलने दो, चराग उजड़ी हुई मंजिल का है। महोदय, बिहार इसकी मिसाल है। हमारे नेता नीतीश कुमार ने, हमारी पार्टी की सरकार ने जिस तरह से वहां महिलाओं का सशक्तिकरण किया है, शराबबंदी से लेकर महिलाओं को तमाम नौकरियों में 35% आरक्षण देने से लेकर के महिलाओं को नगर निकाय पंचायत चुनाव में 50% आरक्षण दे करके हम लोगों ने एक नजीर पेश की है, एक मिसाल पेश की है। तो इससे देश को भी देखना चाहिए, और महिलाओं का एक बैंक है ये भी आप खत्म कर रहे हैं, तो कम से कम वित्त मंत्री की आश्वासन। सीधारा में चोरी, टाइम ओवर, सीधारा में चोरी। ऑल दोस नेम्स विल बी एडेड, ऑल दोस एसोसिएट विल बी एडेड नेम्स। या मैं यहाँ पर एक बहुत ही गंभीर सवाल उठाने के लिए, शुक्रिया आपने अनुमति दी। सर, गोरक्षा के नाम पर जब इंसानों का जान लिया जाता है, इसका तीव्र खंडन करते प्रधानमंत्री महोदय आखिरकार उसके बारे में कुछ बोले, देर से बोले, लेकिन बोले क्या सर? दलितों को मत मारना, मारना है तो हमें मारो। ये हिंदी फिल्म के हर दूसरे फिल्म में ये डायलॉग आता है सर, जब माँ कहती है कि बच्चे को बख्श दो, हाँ मुझे मार दो, और वो माँ कौन है वो भी जानते हैं हम सभी लोग, मतलब एक्टर कौन है मतलब वो भी जानते हैं। सर, अब दलितों, व्हाट इज मीनिंग ऑफ सेइंग दैट डोंट अटैक द दलित्स? इज दैट अ लाइसेंस टू अटैक द नॉन दलित्स? इज दैट द लाइसेंस टू अटैक आर रिलीजियस माइनॉरिटीज? रिमेंबर, ऑन द नेम ऑफ दिस गोरक्षा बिजनेस, द फर्स्ट पर्सन टू हैव डाइड, हु बीन किल्ड, वॉज अखलक। And therefore, this is an issue on which we have been asking the Prime Minister repeatedly, standing here. I have been requesting the Prime Minister for once, please assure us in the House and through us, the people of the country, that his government, this government, will abide by the rule of the law. If there are people violating the law, action will be taken against them. That assurance, unfortunately, has not come till date. What we want is, what is the action that is going to be taken? Sir, this reminds us of a Machiavellian, one of the Machiavellian dictums. When Machiavelli tells the prince how to win the hearts of the people, one of the dictums is, first show the people the worst that is possible under your rule. Then proceed with restraint not to do that. And people will heave a sigh of relief and say that what a great benefactor he is. What is happening and what the Prime Minister is saying are totally unrelated. We want that assurance from this government that the law of the land will be protected. Anybody violating this law of the land will be taken, action will be taken against them. That assurance, unfortunately, has not come. And therefore, why I'm raising this issue is that in the name of cow vigilantism, today there's havoc that is being spread in the country.
innocent people's lives are being taken away, and we know about how the Dalits have been attacked. So keeping this in mind, I want through you to tell this government that give that assurance. Once let the Prime Minister come and say in the Parliament that those who violate law in our country will be proceeded against and action will be taken. That assurance has not come, and that must come now, and that is why I raise this issue and stop this cow vigilante. Okay, time over. Thank you. It is time for question hour. It is time for question hour.